नमस्ते स्टूडेंट, वेलकम अगेन इन द सोशल साइंस क्लास। यस्टरडे आई टॉट यू अबाउट द डायरेक्शन। इन दैट पोर्शन आई टॉट कर्नल डायरेक्शन एंड हाउ कैन यू find any direction. I had given you assignment activity 1. Hope all you have completed. Today I am going to teach activity 2. Here you can see there are the face of clock, wall clock, and just you can see the two hands that make the different shape, and these directions are moving in different way. It means you can see in the second is moving in the east, third in the south, and fourth is moving here the west. Dear student, you have to make the same clock and just you have to show this direction. So I am going to start the new topic, intermediate direction. Here you can see here, that is the compass is here, and in this compass there is given the different direction, also given here the intermediate direction. And just you can notice that there is the four direction in this compass, and also there are the four intermediate direction, yeah, intermediary direction. What is the intermediary direction? Intermediary direction that mark between the four direction. It means the between the north and east, between the east and east and south, between the south and west, between the west and north. That is here the intermediate direction. Intermediate means in between. It means the direction between the two. Direction between the two here. Suppose that between the north direction and south, north direction and east direction. That we are telling, we can tell it, we can say it north east. Okay? In the same way, north west. Between the north and west. In same way, that is given in the compass, it means there is the four cardinal direction. So just you see here, देख सकते हो इस picture में compass है, और इससे तुम notice कर सकते हो तो intermediary direction जो mark four direction के बीच का होता है. तो intermediate means होता है between the direction north and east. तो उसको हम क्या कहेंगे? North east direction. North east direction, that is called the intermediate direction. In the same way, we have to mark the other intermediary direction between the south and east के बीच. कौन सा होगा? South east के बीच, south east. Okay, SE you can write here. Between south and west के बीच क्या होगा? In same way you can write in your book.
ओके. इन अर्लियर टाइम्स व्हेन देयर वाज नो कंपास मैन फॉलो लैंडमार्क टू रीच हिज डेस्टिनेशन. पहले कोई भी कंपास नहीं था, देन मैन फॉलो द लैंडमार्क टू रीच हिज डायरेक्शन. सपोज दैट आपको जाना है यहाँ से, सपोज दैट कहाँ जाना है, मान लीजिए आप सारा मोहनपुर स्कूल से आपको जाना है बेला मोड़, तो हाउ कैन यू रीच देयर, देन हाउ कैन यू आइडेंटिफाई दैट दिस दैट प्लेस विल बी द बेला मोड़. यू कैन गेस दैट आफ्टर द टू रेलवे क्रॉसिंग देयर विल बी द वन, क्या होगा, कोई एक चौराहा होगा, दैट इज ये, हाँ वही बेला मोड़ होगा. इन सेम वे दैट इज यर द लैंडमार्क, लैंडमार्क हो गया क्या, क्या लैंडमार्क हो गया, लैंडमार्क हो गया आपका रेलवे गुमती. ओके, तो लैंडमार्क इज द फैमिलियर साइट, जो जो बहुत ज़्यादा फेमस हो वो, हाँ इम्पोर्टेंट बिल्डिंग हो सकता है, यानी तो साइन पोस्ट हो सकता है, कोई भी टावर हो सकती है, कोई भी स्कूल हो सकती है, कोई भी रेलवे ब्रिज हो सकती है, इट मे बी एनी टाइप ऑफ हाँ लैंडमार्क विल बी देयर. तो इट मीन्स कैसे वो लोग स्टार्ट करते थे ये, हाँ जब ट्रेवलिंग करते थे तो वो सब इसी प्रकार से लैंडमार्क को फाइंड आउट करते थे. इवन अभी भी पीपल जो हैं दे यूज़ द लैंडमार्क टू रीच ए प्लेस और डायरेक्शन अदर, कहीं भी अभी भी यूज़ करते हैं. कोई भी अगर बाहर से आते हैं तो पूछते हैं जो वहाँ पे कोई लैंडमार्क है जहाँ मैं उस जगह पे पहुँच पाऊँ. तो कोई भी पब्लिक प्लेस या कोई भी ऐसा फेमस साइट होता है जो लोग सब जानते हैं, टावर तो सब देखेगा, अगर टेलीफोन टावर कहीं लगा हुआ तो सब देख सकता है, तो दैट इज़ देयर द लैंडमार्क. तो इस प्रकार के और भी बहुत सारे साइट हो सकते हैं. तो वाइल ट्रेवलिंग ऑन द वाटर बॉडीज लाइक सीज, ओशन, स्नो कवर्ड माउंटेन्स और इन थिक फॉरेस्ट वेयर देयर आर नो लैंडमार्क्स, स्टार्ट गाइडिंग गाइडेड ट्रेवलर मेड मार्क्स ऑन द ट्रीज और इन द फॉरेस्ट. जब लोग पहले वाटर बॉडीज में, हाँ जैसे सी, ओशन, स्नो कवर्ड माउंटेन में या थिक फॉरेस्ट में जाते थे, तो वहाँ पे कोई भी लैंडमार्क नहीं होता था. स्टार्ट गाइडेड द सैलर एट नाइट इवेंस, हाँ स्टार जो होता था सितारा, तारा जिसको कहते थे तारा, उससे वो लोग रात को सैलर अपना लैंडमार्क करते थे. शेप और साइज ऑफ रॉक, किस प्रकार का शेप है, कैसा साइज का रॉक है, वह हेल्प करता था माउंटेनियर्स को जो कहाँ पे हाँ हमको पहुँचना है, किस साइज के रॉक के पास हमको पहुँचना है या कहाँ पे कौन सा हाँ शेप के पास कौन सा चीज़ होगा, तो इससे वह फाइंड आउट करते थे. ट्रेवलर मेड द मार्क्स ऑन द ट्रीज ऑन द फॉरेस्ट, कोई ट्रीज पर मार्क लिख देते थे, उससे वह फाइंड आउट करते थे जो यहाँ पे ये आपको पहुँचना है, या यहाँ पे हाँ मार्क के थ्रू वह आइडेंटिफाई करते थे. तो यह द स्केच इज ए डायग्राम ड्रॉन फ्रॉम मेमोरी, इट गिव्स अस ए रफ आइडिया ऑफ ए प्लेस एंड हेल्प इन द लोकेटिंग ए प्लेस, इट गाइड्स अस विथ वर्ड्स लाइक राइट लेफ्ट फ्रंट बैक एंड गिव्स सम लैंडमार्क लाइक ए रोड चर्च हॉस्पिटल इटीसी. स्केच, व्हाट इज स्केच, स्केच इज हियर द रफ आइडिया ऑफ एनी प्लेस, इट मीन्स जस्ट यू हैव टू गो एनी वेयर, तुमको कहीं जाना है, मान लो अपने दोस्त के घर जाना है, तुम्हारा योर फ्रेंड इज लिविंग नियर अबाउट योर नियर योर प्लेस अराउंड योर प्लेस एंड देर इज द मेनी वे टू गो देयर, तो कैसे जाओगे, तुमको अब किसी को भेजना है, छोटा भाई को, योर यंगर ब्रदर हाँ हैव टू सेंड टू योर फ्रेंड्स हाउस, हाउ कैन यू सेंड,
पहले तुम बताओ, जस्ट गो हियर ऑन द स्ट्रेट स्ट्रीट, सीधी गली में जाओ, एंड टेक द लेफ्ट, लेफ्ट कहोगे लोग लेने के लिए, हाँ, एंड जस्ट मूव ऑनवर्ड, आगे की तरफ बढ़ो 50 स्टेप, एंड टेक द राइट, तब तुम राइट ले लो, एंड यू विल बी सी देयर इज द वन पोल, इलेक्ट्रिसिटी पोल, तब तुम कहोगे वहाँ पे एक इलेक्ट्रिसिटी पोल था, एंड जस्ट यू विल मूव ऑनवर्ड 3 स्टेप, यू विल बी सी ए बिग गेट, बिग आयरन गेट, वहाँ पे बहुत बड़ा लोहे का गेट है, इन दैट गेट इज हाँ बिलोंगिंग माय फ्रेंड्स, वो हमारे दोस्त का घर होगा, तो जस्ट यू हैव टू मेक ए स्केच रफ आइडिया ऑन योर कॉपी, एंड यू इसके द्वारा तुम उसको समझा सकते हो अपने भाई को, और तुम उसको अपने भाई को भेज सकते हो फ्रेंड के घर, या तुम्हारे पापा तुमको कहीं भी भेज सकते हैं, जस्ट यू रफ, दैट इज कॉल्ड हियर द स्केच, ओके, तो हियर द लुक एट द स्केच, यहाँ पे दिया हुआ है स्केच, और इसको आप हाँ इसको ये गाइड करता है कोई भी विजिटर को कहाँ पे पहुँचना है, कैसे पहुँचना है, महाराजा अग्रसेन भवन दिल्ली में, ओके, ये देखिए ये भाई स्केचिंग क्या है। एक्टिविटी में आपको स्केच करना अपने लोकेलिटी के 3 इम्पॉर्टेंट लैंडमार्क जो होगा आसपास के, उसको स्केच करना है, तुम्हारा यहाँ घर होगा, घर से किधर, ईस्ट में, वेस्ट में, लेफ्ट में, साइड में कौन सा मार्क है, जस्ट यू हैव टू ड्रॉ इट, ओके। लैंडमार्क ऑफ ए स्केच गिव अस आइडिया ऑफ ए प्लेस, बट द मैप गिव अस एन एग्जैक्ट लोकेशन ऑफ ए प्लेस। लैंडमार्क जो है वो हम लोगों को स्केच, लैंडमार्क या स्केच जो हम लोगों को एक आइडिया देता है कोई जगह का, हाँ ठीक है लैंडमार्क है, ये स्केचिंग किया हुआ है वहाँ पर हमको पहुँचना है, बट द मैप गिव अस एन एग्जैक्ट लोकेशन ऑफ द प्लेस। मैप हमको एग्जैक्ट लोकेशन बताता है जो यहाँ पर तुमको पहुँचना है, दिस इज योर मैप, थ्रू दिस मैप यू कैन गो देयर, बट लैंडमार्क और स्केच में एक आइडिया देता है चलो उस जगह पर पहुँचना है। द मैप, व्हाट इज मैप, मैप इज एन एग्जैक्ट ड्राइंग ऑफ ए प्लेस, इट इज़ ड्रॉन टू स्केल, यह जो मैप ड्रॉन किया जाता है किसी जगह का किया जाता है एक जगह का, और यह एक स्केल पर किया जाता है, एंड इट गिव्स अ लोकेशन ऑफ ए प्लेस ऑन ए फ्लैट सरफेस, और यह हम लोगों को एक लोकेशन बताता है एक फ्लैट सरफेस पे, एंड मैप कम इन डिफरेंट साइज, हाँ मैप जो होता है हाँ मैप्स कम इन अलग अलग साइज का होता है, दे कैन हेल्प, दे कैन पुट इन द बुक, एटलस में, हाँ एटलस में भी रखा जाता है बहुत सारा मैप, हाँ तो उसको हम बुक ऑफ मैप इज कॉल्ड हियर द एटलस, व्हाट इज एटलस, बुक ऑफ मैप, तो एक बुक में रखा जाता है जिसको एटलस क्या होता है, फोल्डेड कर सकते हैं, पुट ऑन द वॉल पर भी रख सकते हैं, उसको रोल्ड भी कर सकते हैं, और कहीं पर स्टोर भी कर सकते हैं। द मोस्ट मैप ऑल्सो शोन ओनली द नॉर्थ डायरेक्शन, अधिकतर मैप में क्या करता है नॉर्थ डायरेक्शन दिखाता है, मार्क एज एन की तरफ, नॉर्थ डायरेक्शन ऊपर एन की तरफ दिखता है, इट मीन्स मैप गिव्स हाँ द ऑल द डायरेक्शन, मैप सारे डायरेक्शन को बताता है, ओके। तो आई नो दैट यू अंडरस्टूड वेरी बेटर दिस चैप्टर, एंड आई होप दैट यू हैव नो एनी कन्फ्यूजन अबाउट दिस वन, ओके, थैंक यू, हैव ए नाइस डे स्टूडेंट।